Good morning to all of you and welcome to my lecture, Chemistry with Ashish Arora. Right now we have one more question from you, this exercise question 1.25. Question says, how are 0.5 mole Na2CO3 and 0.5 capital M Na2CO3 are different from each other? See, the first one which they say 0.5 mole of Na2CO3. It is an absolute thing. It doesn't talk about any other quantity. It's just a quantity. You have 0.5 mole of Na2CO3. Na2CO3 ke itne moles available hai. And they do not mention ke kahan pe. Bas khali 0.5 mole hai. But jab aapko specifically ye batate hai 0.5 capital M. Capital M stands for molarity, or it also stands for moles per liter. That means if you have a solution of Na2CO3 and in that solution if you take 1 liter, or you may use 1 decimeter cube also, either of that, if you take 1 liter of that solution or 1 decimeter cube of that solution, then the moles of solute, in this case that is Na2CO3, moles of solute, in this case that is Na2CO3, is 0.5. Yeah, is given 0.5. So yahan pe specifically aapko bataya gaya hai ke 0.5 molarity, that means if you take the solution 1 liter, then it is 0.5 mole. If the quantity of solution changes, okay, 1 liter ki jagah pe maybe 2 liter, then the quantity also changes. Let's continue further. We have one more question, that's 1.32. Use the data given in the following table to calculate the molar mass of naturally occurring argon isotopes. We have been given 3 argon isotopes over here. One is with atomic mass 36, 38 and 40. Actually they are given the atomic masses are in 35.96, 37.96, and the relative abundance has been given to you in percentage. And आपको क्या पूछा गया? Actual molar mass. तो इसके लिए काफी सिंपल सा, मैंने आपको do you remember last time एक क्वेश्चन क्लोरीन का करवाया था, वही है यहाँ पे. जब आप एवरेज एटमिक मास फाइंड करते हो तो एक सिंपल सा फॉर्मूला यूज करना है आपको, सिग्मा एन आई इंटू एम आई अपॉन सिग्मा एन आई. वॉट डज मीन बाई दैट? एन आई टॉक्स अबाउट द परसेंटेज ऑफ each one of them, and MI talks about individual molecular mass, about total percentage. So simple sa tarika hai iska. Jab hum yahan pe karne wale sigma ni mi, to pehle ke liye ni tha 0.337 into 35.96755 plus dusra wala hai 0.063 into 37.96272 plus the third one is 99.6 into 39.9624 divided by total sum of the percentage, that is percentage here, 0.037 plus 99.6. अगर आप टोटल करोगे तो नीचे परसेंटेज हमेशा 100 होने वाला है, तो ही वो हमेशा रहेगा. और ऊपर का कैलकुलेशन अगर हम करते हैं, अगर हम पूरा कैलकुलेशन करते हैं तो इसका आंसर मिलता है 3994.76 एंड टोटल परसेंटेज आपको मिलेगा 100. सो इसके हिसाब से इसका जो फाइनल आपको मिला, that is 39.94 U. U का मतलब होता है एटॉमिक मास यूनिट. दिस द ओके दे आर सेइंग द मोलार मास ऑफ नेचुरली अकरिंग आइसोटोप, एंड दिस व्हाट वी हैव फाउंड आउट इज दिस द आंसर. ओके लेट्स गो फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन. द नेक्स्ट क्वेश्चन ओवर हियर इज 1.34. इट सेज A welding fuel gas contains carbon and hydrogen only. एक कोई गैस है जिसके अंदर खाली क्या है, कार्बन एंड हाइड्रोजन है. बर्निंग अ स्मॉल सैंपल ऑफ ईट इन ऑक्सीजन गिव्स 3.38 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड एंड 0.690 ग्राम ऑफ वाटर.
and no other products. And they said 10 liter of this measured at STP, this volume of this welding gas is found to weigh 11.6 gram. Calculate empirical formula, molar mass of the gas and molecular formula. यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें आपको दे रखी है, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप आपने करते हैं इसका. See over here, they said this fuel contains only carbon and hydrogen only. And they said burning of it with the oxygen gives carbon dioxide of this much and this much of water vapor. And question में पूछा गया है empirical formula क्या है पहले. अभी empirical formula के लिए अगर हमने आगे सीखा है, मुझे किसी भी substance का empirical formula find करना है तो उसके constituent के percentage चाहिए, मतलब carbon का percentage कितना था और hydrogen का percentage कितना था. अगर मेरे पास वो दोनों सबसे पहले available होता है then I can think of getting empirical formula. तो सबसे पहला मेरा गोल जो रहेगा वो है कि मैं इन दोनों के परसेंटेज फाइंड करूँ. इन दोनों के पहले क्या फाइंड करूँ, परसेंटेज. परसेंटेज कैसे फाइंड करेंगे, तो उन्होंने हमें एक इन्फॉर्मेशन दे रखी है, वो इन्फॉर्मेशन को यूज़ करेंगे. उससे पहले मैं जरा इसको जरा साइड पे लगा देता हूँ. ओके, होपफुली okay, it's taking a little bit longer time than expected. Okay, sabse pehle dekho, I'm going to use this for information. They said when this fuel containing carbon and hydrogen, when burns with oxygen, it gives you carbon dioxide plus H2O. We don't know how much of carbon and how much of hydrogen, that's why I've not written the formula over here. But CO2 ka unhone weight de rakha hai 3.38 gram. एंड H2O वेपर वाटर का दे रखा है 0.690 ग्राम. सो आई यूज दिस इंफॉर्मेशन. अगर मेरे पास 1 mole of CO2 होता तो उसके अंदर 1 mole of कार्बन एटम होता, विच गिव्स मी ए रिलेशनशिप. अगर ये 44 ग्राम ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड गैस होता देन आई वुड हैव गॉट 12 ग्राम ऑफ कार्बन इन इट. ये कार्बन डाइऑक्साइड अगर 44 ग्राम होता तो उसके अंदर कार्बन कितना होता, 12 ग्राम. लेकिन हमको दिया गया है यहाँ पे कि भाई सैंपल के अंदर 3.38 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड था. सिंस इट इज 3.38 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड तो उसके अंदर कार्बन का वेट कितना, लेट्स फाइंड आउट दैट फर्स्ट. तो उसके लिए सिंपल सा एक फॉर्मूला बन जाता है हमारे पास, देयरफॉर मास ऑफ कार्बन equals to 3.38 divided by 44 into 12. How much is that? 0.18 gram of carbon. Sample के अंदर इतना carbon था, because sample has produced this many carbon dioxide, तो carbon इतना ही होना चाहिए. Similarly, हम water के लिए जाएंगे. ओके, अगर हमारे पास 1 mole ऑफ वाटर है तो 1 mole ऑफ वाटर में से आपको एक्चुअली 1 mole ऑफ H2 मिलता है, या तो आप लिख सकते हो कि 2 moles ऑफ H. रिलेशनशिप ये मिलती है कि अगर ये 18 ग्राम होता तो इसके अंदर 2 ग्राम ऑफ हाइड्रोजन रहता. बट हमारे पास ये है 0.69 ग्राम ऑफ वाटर, तो उसके अंदर हाइड्रोजन कितना, सबसे पहले वो फाइंड करेंगे. दैट इज 2 × 0.690 डिवाइडेड बाई 18 एंड दैट कम्स टू 0.076 ग्राम ऑफ हाइड्रोजन. मतलब सैंपल के अंदर कितना हाइड्रोजन था और कितना कार्बन था वो हमें पहले मिला. खाली उतना ही नहीं, नाउ वी नो दैट सैंपल कंटेन्स ओनली कार्बन एंड हाइड्रोजन. सिंस सैंपल हैज ओनली sample consist only carbon and hydrogen. खाली carbon and hydrogen होने की वजह से total mass of sample will be equal to the mass of carbon and mass of hydrogen, that is 0.9218 plus
0.076. How much is that? 0.9978 gram. Simple ka gram ye tha. Isse hame percentage find karne mein aasani ho jayegi. Therefore, percentage of carbon equals to 0.9218 upon total 0.9978 into 100, which will give you 92.38. And similarly, percentage of hydrogen will be equals to weight of hydrogen, that is 0.076 upon 0.9978 into 100, which will be equal to 7.616%. यहाँ पे हम छोटा सा एक टेबल बना देंगे. आपके पास एलिमेंट्स कौन से? वी हैव कार्बन, हाइड्रोजन, उसके परसेंटेज हमें मिले हुए 616, एटॉमिक मास हमारे पास इन दोनों के है 12 एंड इसका है 1, देन एटॉमिक रेशियो हमें मिलेगा दैट इज 92.38 डिवाइडेड बाय 12, दिस इज 7.616 डिवाइडेड बाय 1. ऑब्वियसली ये आएगा 7.616 और ऊपर वाला आपको मिल रहा है 7.698. एंड सिंपल रेशियो इसका अगर आप फाइंड करते हो तो दोनों को 7.698 को 7.616 से एंड 7.616 को भी 7.616 से जब डिवाइड करते हो तो ये 1 आता है और ये आता है 1.01. तो होल नंबर इसके रिलेटेड दिस इज 1 एज वेल एज दिस इज 1. हेंस एम्पेरिकल फॉर्मूला इज CH. ओके, दिस द फर्स्ट आंसर. Now we'll continue further. Yeah, see over here. If you want to find out molar mass, they said the volume of 10 liter at STP is found to weigh 11.6 gram. तो उससे आपको मॉलिक्यूलर मास मिलेगा. मैं आपको समझाता हूँ कैसे. उन्होंने हमें सैंपल के बारे में बताया. ओके, हम यहाँ पे आए थे. सैंपल का अगर बोलते 10 लीटर वॉल्यूम लेते हो STP पे, देन उसका वेट आपको मिल रहा है 11.6 ग्राम. अगर आपको मॉलिक्यूलर मास फाइन करना होता है तो सैंपल आप STP पे 22.4 लीटर ले लीजिए. उस टाइम पे उसका जितना भी मास होगा दैट हैज़ टू बी द मॉलिक्यूलर मास. सो दैट इज इक्वल टू 11.6 इंटू 22.4 डिवाइडेड बाय 10. इफ यू कैलकुलेट दिस देन द आंसर कम्स टू 25.98. दिस इज ओके ग्राम पर मोल. ये आपको मॉलिक्यूलर मास मिल गया. उन्होंने सेकंड क्वेश्चन ये पूछा था व्हाट शुड बी द मोलार मास. दिस इज द मोलार मास. आफ्टर फाइंडिंग आउट मोलार मास वी नीड टू फाइंड आउट द मॉलिक्यूलर फार्मूला. मॉलिक्यूलर फार्मूला के लिए काफ़ी सिंपल सा है. सबसे पहले हमने क्या फाइंड किया यहाँ पे? एम्पेरिकल फार्मूला. अभी एम्पेरिकल फार्मूला से हम इसका मोला एम्पेरिकल फार्मूला मास फाइंड करेंगे. सो एम्पेरिकल फार्मूला मास equals to atomic mass of carbon plus atomic mass of hydrogen, which is equals to 12 plus 1. आपको क्या मिला? 13. Hence, हम फैक्टर फाइंड करेंगे. फैक्टर n हमेशा ये होता है मॉलिक्यूलर मास अपॉन एम्पेरिकल मास. मॉलिक्यूलर मास आपके पास आ रहा था हमने जब फाइंड किया 25.98.
सो 25.98 अपॉन 13 करोगे तो आंसर इज 1.99 समथिंग विच इज ऑलमोस्ट इक्वल टू 2 विच इज ऑलमोस्ट इक्वल टू 2. देयरफॉर जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आपको जो मिलेगा विल बी इक्वल टू एन टाइम्स एम्पेरिकल फॉर्मूला सो दैट विल बी इक्वल टू 2 times CH since it is 2 times CH so final answer will be C2H2 that is ethane actually C2H2 has to be ethane so yeah answer hai aapka and we have one more question that is 1.35 calcium carbonate reacts with aqueous HCl to give CaCl2 and CO2 by this particular reaction. They have given a reaction to us. So, ये reaction को use करके हमें पूछा गया कि what should be the mass of CaCO3 is required to react completely with 25 milliliter of 0.75 molarity HCl. इट इज़ अ स्टोइकोमेट्री न्यूमेरिकल लेकिन मैं आपको समझाता हूँ कैसे करना चाहिए. बहुत ही सिंपल. सबसे पहले स्टोइकोमेट्री होता है हमेशा हम कहाँ से चालू करते हैं रिएक्शन से. तो रिएक्शन आपको क्या दे रखा है उन्होंने CaCO3 सॉलिड. ओके नाउ इट्स बेटर 2HCl एक्वेस के साथ वो रिएक्ट कर रहा है और आपको क्या मिल रहा है CaCl2 एक्वेस प्लस CO2 गैस प्लस H2O लिक्विड. ये आपके पास रिएक्शन है. जब भी स्टोइकोमेट्री सम होता है पता चलता ही है कि इतना रिएक्ट करता था कितना मिलेगा अगर रिएक्शन बेस्ड राइट से स्टोइकोमेट्री. तो शुरुआत आप हमेशा यहाँ से करोगे कि भाई रिक्वायर्ड क्वांटिटी क्या है. रिक्वायर्ड क्वांटिटी में हमें पता चल रहा है यहाँ से स्टोइकोमेट्री का दिस शुड बी 1 मोल दिस रिक्वायर इज 2 मोल देन इज CaCl2 प्रोड्यूस 1 मोल दिस इज 1 मोल एंड दैट इज ऑल्सो 1 मोल. ठीक है अभी क्वेश्चन में जरा हम देखते हैं कि उन्होंने पूछा क्या है. पूछा ये कि व्हाट मास ऑफ CaCO3 इज रिक्वायर्ड टू रिएक्ट कंप्लीटली विद दिस मच ऑफ HCl. मतलब रिलेशनशिप HCl और CaCO3 के बीच में पूछा है कि अगर हाउ मच ऑफ CaCO3 इन मास इज रिक्वायर्ड व्हेन यू आर रिएक्टिंग विद दिस मेनी HCl. ठीक है सो इन दिस थिंग व्हाट वी नीड टू डू कि आपके पास HCl अवेलेबल कितना है. उन्होंने डायरेक्ट मोल में नहीं दिया. उन्होंने बताया 25 मिलीलीटर ऑफ 0.75 मोलारिटी HCl क्या दे दिया. हमें यहाँ पे रिलेशनशिप हमेशा मोल्स में मिलती है. सो जो गिवन क्वांटिटी ऑफ HCl है उसको हम थोड़ा सा इंटरप्रिट करेंगे. गिवन क्वांटिटी ऑफ HCl आपको क्या दे रखा है. वॉल्यूम दे रखा है 25 मिलीलीटर एंड मोलारिटी दे रखी है दैट इज 0.75. तो सबसे पहले वील यूज दिस फॉर्मूला मोलारिटी इक्वल्स टू मोल्स अगर वॉल्यूम मिलीलीटर में इनटू 1000 बाय यूजिंग दिस फॉर्मूला वील फाइंड आउट द मोल्स ऑफ HCl गिवन. हम क्या करेंगे मोल्स ऑफ ताकि आपको पता चले कि इतने मोल्स से ये कितना ये मिलने वाला है. तो उसके लिए सिंपल सी चीज़ हो जाएगी हमें मोल चाहिए थे तो मोल इक्वल्स टू मोलारिटी इनटू वॉल्यूम अगर मिलीलीटर में है तो डिवाइडेड बाय थाउजेंड. सो इन दैट केस वी हैव मोलारिटी 0.75 एंड 25 मिलीलीटर डिवाइडेड बाय 1000 एंड नंबर ऑफ मोल्स विच वी आर गेटिंग इज 0.01875 moles of HCl. ओके मैं जरा ये जो पार्ट है हमने जो किया हुआ है वो काम का ही है लेकिन मैं उसको जरा यहाँ पे साइड में लगा रहा हूँ इसको हम यूज करेंगे. ठीक है उसके बाद यहाँ पे हम देखते हैं कि भाई
अगर ये 2 मोल होता तब ये 1 मोल यूज़ हो रहा है, लेकिन हमारे पास ये 0.01875 मोल है, तब ये कितना CaCO3? लेट्स फाइंड आउट दैट. दैट विल बी इक्वल टू 1 × 0.01875 अपॉन 2 मोल्स, 0.00935 मोल्स ऑफ CaCO3, बराबर है. लेकिन हमें तो क्या फाइंड करना था, मास ऑफ CaCO3. सो मास ऑलवेज इक्वल्स टू मोल इनटू मॉलिक्यूलर वेट. अभी मॉलिक्यूलर वेट जो है CaCO3 का, अगर मुझे याद है तो इट्स 100 होता है, तो 100 से मल्टीप्लाई करोगे तो 0.9375 ग्राम ऑफ CaCO3 रिक्वायर्ड. ये आंसर मिल गया एज फार एज दिस सम इज कंसर्न. ठीक है, अभी ये सम आपकी टेक्स्ट बुक में तो इतना ही दिया था, मैं थोड़ा और डिटेल में जाता हूँ. सपोज आपको 2-3, क्योंकि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट, जरूरी नहीं कि आपको इतना ही पूछे, आपको शायद ये क्वेश्चन में थोड़ा सा एडिशन कर दिया उन्होंने. सपोज क्वेश्चन में ये बताया कि व्हाट मास ऑफ CaCO3 इज रिक्वायर्ड टू रिएक्ट कंप्लीटली विद दिस, वो तो बता ही दिया. एंड ऐसा भी पूछा हाउ मेनी ग्राम्स ऑफ CaCl2 इज प्रोड्यूस्ड. ओके, दैट वाज आवर सेकंड पार्ट, मैं एक्स्ट्रा ऐड कर रहा हूं. सपोज थर्ड पार्ट ये भी पूछा, वॉल्यूम ऑफ CO2 प्रोड्यूस्ड एट STP, आपको क्या पूछा, मैं 2 क्वेश्चन और ऐड कर दिया यही रिएक्शन पे. ओके, सी हमारे पास ये रिएक्शन था, ये रिएक्शन में हमारे पास रिलेशनशिप भी ये थी. अभी मैंने जो 2 क्वेश्चन आपको दिए उसमें ये था कि अगर इतना जो आपके पास HCl अवेलेबल था, जो हमने लास्ट कंटिन्यू किया, अगर ये पूरा रिएक्ट करता है तो CaCl2 कितना प्रोड्यूस होता है एंड CO2 कितना प्रोड्यूस होता है और CO2 का वॉल्यूम है. सो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, मतलब पहले इन दोनों को हम लेंगे, पहले हम इन दोनों को लेंगे. तो ऐसा सिंपल सा है, अगर HCl से CaCl2 का रिलेशनशिप क्या है, अगर यहाँ पे ये 2 मोल यूज होता है तो ये जाके कितना मिल रहा है, 1 मोल. हमारे पास ये है 0.01875 मोल, तो उससे ये कितना, तो वेरी सिंपल, 1 × 0.01875 डिवाइडेड बाई 2, विच विल कम टू 0.00935 मोल्स. ओके, एंड मोल्स को मास में कन्वर्ट करना है, तो वेरी सिंपल, मास इक्वल्स टू मोल इंटू मॉलिक्यूलर वेट. एंड CaCl2 का मोल्स तो हमें मिल चुका है 0.00935 एंड मॉलिक्यूलर वेट जहां तक मैं मानता हूं इज 111. सो 1.04 ग्राम ये आंसर मिला आपको. 2 देन और एक रिलेशनशिप मैंने पूछा कि इतना Cl2 अगर HCl जब रिएक्ट कर रहा है तो कितना CO2 प्रोड्यूस होगा. वापस ये रिलेशनशिप लेंगे हम HCl से CO2, और बैलेंस रिएक्शन से पता चलता है कि जब ये 1 मोल रिएक्ट कर रहा है, सॉरी माफ करना, 2 मोल रिएक्ट कर रहा है, तब जाके ये 1 मोल मिलने वाला है. तो हमारे पास ये अवेलेबल था 0.01875 मोल्स, तो उस पर कितना, तो 0.01875 × 1/2, विच विल कम टू 0.00935 मोल्स. तो मोल्स ऑफ CO2 मिला, लेकिन मोल्स नहीं पूछा है, क्वेश्चन में पूछा गया था वॉल्यूम. सो देयरफॉर वॉल्यूम ऑफ CO2 इक्वल्स टू मोल्स इनटू 22.4 लीटर, बिकॉज STP पे पूछा है. किस पे पूछा हुआ है, STP पे. STP पे अगर आपको कन्वर्ट करना है, हमेशा कितने से मल्टीप्लाई करोगे, 0.00935
into 22.4. How many liters it is? 0.21 liter of CO2. हमारा ये थर्ड आंसर यहाँ पे आ जाता है. ओके, लेकिन टीचर्स थोड़े कई बार एंथुसियास्टिक हो जाते हैं एंड काफ़ी अलग तरीके से क्वेश्चन पूछते हैं. इंस्टेड ऑफ आस्किंग दिस एट एसटीपी, दे'ल आस्क ओके व्हाट अमाउंट ऑफ CO2 एट 2 bar एंड 350 केल्विन टेम्परेचर इफ रिएक्शन इज टेकिंग एट दिस कंडीशन. आपको कंडीशन पूरा अलग दे दिया, दे दिया, ये दे दिया. तो यहां तक के स्टेप सेम आएंगे, यहां तक आपको सेम करने का. पहले मोल्स फाइंड करो, पहले क्या फाइंड करो, मोल्स. एंड देन वील यूज अ फॉर्मूला जो हमने नेक्स्ट चैप्टर में सीखा हुआ है, चैप्टर नंबर आई थिंक सो स्टेट्स ऑफ मैटर के अंदर, आइडियल गैस इक्वेशन PV=nRT. वी आर गोइंग टू यूज दिस एंड वॉल्यूम इक्वल्स टू nRT बाई पी. सो आपके पास मोल्स मिले हुए थे 0.009375. ओके, आर की वैल्यू आपके पास है 0.08314. टेम्परेचर आपको दिया गया है 350 केल्विन. आई सेड माफ करना, सो इट शुड बी 350 एंड प्रेशर इज गिवन टू यू 2 bar एंड फाइनल कैलकुलेशन करते हो आप 0.136 liters of CO2. That's answer 4. So, ekhi question ko can be modified and rather say it can make a little bit difficult. So, yes, stoichiometric question hai. So, don't expect ki aapko same question puche jayenge. You should be ready for the different kinds of question. Barabar hai ki nahi? We have one more question from your book. That's 1.36. Chlorine is prepared in the laboratory by treating manganese dioxide with aqueous hydrochloric acid according to the following reaction. They have given us a reaction over here. With this reaction, chlorine is going to react. And then they have a certain relationship. Okay, this is the reaction taken. Usko hum use karenge. How many grams of HCl should react with 5 grams of manganese dioxide? ठीक है, रिएक्शन आपको दे रखा है, फोर एच सी एल प्लस एम एन ओ टू सॉलिड गिव्स यू 2H2O लिक्विड प्लस एम एन सी एल टू एक्वेस प्लस सी एल टू गैस. ठीक है, आपको ये दे रखा है. सिंपल सी चीज, रिलेशनशिप जो हमें पता चलती है, रिक्वायर्ड क्वांटिटी. जब ये 4 mole रिएक्ट करता है तब ये 1 mole. बाकी सब भी लिख सकते हैं, बट उन्होंने आई थिंक सो क्वेश्चन में मैंगनीज डाइऑक्साइड 5 gram दिया है, तब HCl कितना रिएक्ट करता है, मतलब इन दोनों के बीच में रिलेशनशिप पूछी है. ओके, एनीवे आई एम गोइंग टू एड मोर क्वेश्चंस, सो बाकी का भी लिख लेते. बाकी जरूरत नहीं, जिसका आपको पूछा है उसका लिख सकते हो. 2 mole जब ये प्रोड्यूस होगा, ये 1 mole प्रोड्यूस होता है, ये भी कितना प्रोड्यूस होता है, 1 mole. एनीवे, इन दोनों के बीच में पूछा हुआ रिलेशनशिप और दोनों को ग्राम में ही पूछा हुआ है. सो हम एक काम करेंगे, इनको हम ग्राम में कन्वर्ट करते हैं. उसको ग्राम में करने के लिए हमें मॉलिक्यूलर मास ऑफ इन दोनों का चाहिए, क्योंकि 4 mole ऑफ HCl इक्वल्स टू 4 × HCl का मॉलिक्यूलर मास होता है 36.5. इतने ग्राम प्रोड्यूस होता है, ये रिएक्ट करता है. और MnO2 का अगर आप फाइंड करते हो तो आई थिंक ऑक्सीजन इज 2 का 32 हो जाएगा एंड मैंगनीज इज 55 प्लस 32 इज 87 ग्राम. तो मतलब जब ये 87 ग्राम होगा तब ये 4 × 36.5 ग्राम चाहिए. उन्होंने सिंपल सा पूछा हुआ है 5 ग्राम के लिए कितना, तो वेरी सिंपल, 5 × 4 × 36.5 divided by 87 and that comes up to 8.3908 gram of HCl.
ये क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे खत्म हो जाता है। लेकिन अगर उन्होंने ये पूछा होता, ओके, व्हाट वॉल्यूम ऑफ क्लोरीन इज प्रोड्यूस्ड एट 750 मिलीमीटर ऑफ मर्क्यूरी प्रेशर एंड 327 डिग्री सेल्सियस, आपको ऐसा पूछा गया। तो ठीक है, सबसे पहले हम क्या करते हैं, वापस इस पे आ जाते हैं। रिलेशनशिप किस पे लेते हैं, MnO2 और क्लोरीन गैस में। MnO2 और क्लोरीन गैस के बीच के रिलेशनशिप क्या है MnO2 और क्लोरीन में, यहां से पता चलता है अगर ये 1 मोल रिएक्ट करता है तो ये 1 मोल मिलता है। ये रिलेशनशिप है। इन्होंने MnO2 ग्राम में दे रखा था, 5 ग्राम रिएक्ट करता है। तो एक काम करता, इसको मैं ग्राम में कन्वर्ट कर देता हूं। अगर ये 87 ग्राम होता तब ये 1 मोल मिलता। सो 5 ग्राम पे कितने मोल्स, दैट इज इक्वल टू 5 × 1/87। कैन यू गेट मी द आंसर? 0.057। समटाइम्स यू नीड टू कैलकुलेट लाइक दिस मोल्स। अगर कैलकुलेट नहीं करते हो तो भी चलेगा, क्योंकि आपको एक बार मोल मिल गया ना, इसको ऐसे भी 5/87 भी रख सकते हो। क्योंकि जब हम नेक्स्ट फॉर्मूला यूज करेंगे, इट विल बी, हमें वॉल्यूम फाइंड करना है क्लोरीन गैस का, देन ऑब्वियस है वी आर गोइंग टू यूज PV = nRT। हम क्या यूज करने वाले, PV = nRT। हाउएवर इस बार प्रेशर उन्होंने जो दे रखा है 750 मिलीमीटर, तो उसको हमेशा बार में कन्वर्ट करने के लिए 760 से डिवाइड करो, इतना बार होता है, यू कांट टेक इट इन मिलीमीटर। एंड टेम्परेचर आपको दे रखा था 327 डिग्री सेल्सियस, विच इज इक्वल टू, अगर हाँ, 600 केल्विन, उसको केल्विन में कन्वर्ट करना जरूरी होता है। वो कन्वर्ट करने के बाद ही यहाँ पे सब कुछ फाइंड करने का, देयरफॉर वॉल्यूम इक्वल्स टू nRT/P। एन आपको मिला हुआ था 5/87, यू कैन यूज स्ट्रेट अवे दैट। आर की वैल्यू 0.08314, टेम्परेचर आपके पास था 600 और प्रेशर है 750/760। सो विल राइट लाइक दिस एंड देन फाइनल आंसर आपको मिलता है 2.905 लीटर ऑफ क्लोरीन गैस। ये मैंने एक्स्ट्रा करवाया इसके अंदर।